हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं पल्सर RS 200 का इंजन ओवरऑल वीडियो। ये बेसिकली RS 200 आया अपने पास। इसके क्रैंक में आवाज़ है, आपको आवाज़ सुना तो पहले। इसका आवाज़ देखिए। तो ये बेसिकली क्रैंक में आवाज़ है गाड़ी के। तो क्रैंक रिपेयर करना है तो पूरा इंजन ओवरऑल करना पड़ेगा। तो इंजन पहले डिसमेंटल कर लेंगे। ये RS है तो पहले उसके सब साइड पैनल्स वगैरह सब निकाल लेंगे। और एक बार इंजन नीचे आता है तो फिर आपको आगे का वीडियो दिखाता हूँ मैं। सो इसके पैनल्स वगैरह सब खुल चुके हैं। माइंड यू RS 200 के फाइबर पैनल्स खोलना एक बहुत बड़ा टास्क होता है। वो खोल के वापस लगना और विदाउट वाइब्रेशंस लगना, ये भी एक बहुत बड़ा टास्क होता है। सो उसके नट्स हमेशा संभाल के रखने चाहिए, तो बहुत दिक्कत देता है आगे चल के। इंजन के ये साइड से भी बहुत सारा लीकेज वगैरह दिख रहा है। सो अभी इसके भी पैकिंग्स वगैरह सब नए डलने हैं, तो पर लग जाएंगे तो ये भी क्लियर हो जाएगा पूरा। टंकी खुल चुका है, पैनल्स निकल चुका है, रेडिएटर भी लूज़ कर लिया हमने। अभी पहले इंजन नीचे लेंगे, फिर आके काम शुरू करेंगे। अगर इसका इंजन नीचे आ चुका है, इसको डिसमेंटलिंग शुरू कर देंगे। इसका रेडिएटर निकल चुका है, थर्मोस्टेट वॉल्व भी निकाल लिया हम लोगों ने। अब इसका डिसमेंटलिंग शुरू कर। तो वैसे इंजन पूरा अपना डिसमेंटल हो चुका है। ये अपना मेन कल्प्रिट है जिसकी हम बात करें तो ये क्रैंक शाफ्ट, क्रैंक में प्ले आ चुका है, ये बज रहा है। क्रैंक तो पूरा नया डालेंगे अभी। साथ में इसके जो भी अंदर के केसिंग के बेरिंग्स है, बेरिंग सब नए आ जाएंगे। इसके ऑयल सील्स वगैरह, अभी वाटर पंप ऑयल सील है, सब ऑयल सील्स नए आएंगे। पिस्टन पे भी स्क्रैच दिख रहा है, पिस्टन पे स्क्रैचेस है, सेम ब्लॉक पे भी स्क्रैचेस है। ये ब्लॉक पे स्क्रैचेस दिख रहा है। तो ब्लॉक पिस्टन तो चेंज ही होगा। सेकंड, इसके साथ साथ में अपने वॉल्स नए डाल देंगे, जितना ओपन किया है तो सेम टाइमिंग चेंज नया आ जाएगा। बाकी इसके जो भी पैकिंग सेट्स है वगैरह सब पूरा नया डाल देंगे। क्लच प्लेट्स ओके लग रहे तो क्लच प्लेट को हटने लगे वही यूज़ करेंगे।
सो अभी इसको क्लीनिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। इसका क्लीनिंग सब जिसमें बाकी जो भी बचा हुए छोटे मोटे पार्ट्स है निकल के साफ़ करके इसका असेंबली शुरू करते हैं। तो गाइस फाइनली अपना मटेरियल सब आ चुका है। ये अपना मेन क्रैंक है। क्रैंक शाफ्ट है। इसको एक बेरिंग के साथ ही आता है कंपनी पैकिंग में। सेकेंड बेरिंग अपने को सेपरेट लेना पड़ता है। इसका पार्ट नंबर है क्रैंक शाफ्ट का। तो ये अपना मेन हो गया क्रैंक। सेकंड ये अपना मेन हो गया ब्लॉक पिस्टन। ये सब पार्ट समझा जाएगा अपना ओरिजिनल ही डालना पड़ेगा। इसके पार्ट बहुत सस्ते आते हैं। अगर देखोगे तो क्रैंक भी है जस्ट 3400 रुपये का। ब्लॉक पिस्टन भी है 2700 रुपये का। तो बहुत सस्ते पार्ट है। तो प्रेफर करना बजाज ओरिजिनल ही डालो। ये अपना नया ब्लॉक पिस्टन है, पिस्टन फिटेड है। बाकी तो सब ये पैकिंग सेट्स अपने सब टाइमिंग चेन के स्लाइडर्स। इतना बड़ा काम है तो क्लच केबल एक्सेसरी केबल भी नया डालेंगे। इसमें ये वॉल्स है। ये सबके पार्ट नंबर्स अगर चाहिए तो मैं आपको दे दूँगा किसी को अगर रिक्वायरमेंट हो तो। सो असेंबली शुरू करते हैं। मीनवाइल अपने केसिंग क्लियर हो चुके हैं। केसिंग का पैकिंग सब निकाल दिया है पुराने केसिंग्स का। तो शुरू करते हैं इसका असेंबली। पहले बेरिंग्स लगा लेंगे। तो धीरे धीरे जैसे प्रोग्रेस होता है आपको दिखाते जाऊंगा आगे। ये अपना गियरबॉक्स असेंबल हो चुका है। गियरबॉक्स के टाइम में ध्यान रखना है इसको, इस शाफ्ट को नीचे में एक स्प्रिंग है और इसके ऊपर भी एक स्प्रिंग आएगा। तो स्प्रिंग्स ध्यान से लगाना है। इसका स्प्रिंग ऐसा सेम स्प्रिंग एक नीचे भी है, यही रॉड को नीचे में है। ये अपना क्रैंक असेंबल हो गया। इसका नया बेरिंग है तो थोड़ा टाइट जाएगा केसिंग में। अगर टाइट जाएगा तो हल्का सा हैमरिंग करके धीरे धीरे उसको फिट करना है, बैठ जाएगा वो। तो क्रैंक हो गया, गियरबॉक्स हो गया। अभी बाकी की फिटिंग्स चालू करते हैं। इसको प्रॉपर ऑयलिंग करके, मतलब इंजन फर्स्ट स्टार्ट होगा तो उस पर ज़्यादा लोड नहीं आएगा। ऑयलिंग करके उसको पहले लुब्रिकेट करके रख देंगे। ये अपना सेकेंड बेरिंग है क्रैंक का। ये सेकेंड वाले केसिंग में बैठेगा यहाँ पर। इसका पार्ट नंबर है। तो एक बेरिंग तो क्रैंक के साथ आया, वो वहाँ पे बैठा वो केसिंग में। लेफ्ट वाले केसिंग में ये बेरिंग आ जाएगा। हल्का हल्का हैमरिंग करके इसको बिठा लेंगे अंदर। तो केसिंग का पैकिंग इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल करने के पहले ध्यान रखना है केसिंग पूरा क्लीन एंड क्लियर होना चाहिए। ये तो वापस से यहाँ से लीक मारेगा। ये बहुत ध्यान में रखना जरूरी है। पैकिंग को भी हल्का सा ग्रीस लगा के इसको इंस्टॉल कर देंगे। ये आ गया इसका पैकिंग। दोनों डॉवेल इसमें प्रॉपर फिट होगा। यहाँ पे डॉवेल है, वहाँ पे एक डॉवेल है। हल्का ग्रीस लगाएंगे मतलब जब सेकेंड केसिंग हम लोग इंस्टॉल करेंगे तो ये स्लिप नहीं होगा, टाइट रहेगा। इसके लिए थोड़ा सा हल्का सा ग्रीस लगाना इसको जरूरी है। तो ये हो गया क्रैंक केस में। तो बस अपना क्रैंक, गियर बॉक्स, ये दो ही चीज़ें हैं। और बैलेंसर तो हमने वो वाले केसिंग में फिट कर दिया। तो अभी सेंटर केसिंग फिट कर लेंगे। नट ऊपर क्या ये नट खोल दीजिए, ऊपर पर खोल दीजिए।
ये अपना सेंटर केसिंग पूरा असेंबल हो चुका है। इसमें एक ध्यान रखना है, जब सेंटर पैकिंग रहेगा उसको एक साइड में, हेड के साइड में वहाँ पे एक सील होता है जो कूलेंट लीकेज ना हो उसके लिए दिया गया रहता है। तो ये ध्यान रखना है हमेशा वो लगाते टाइम कि प्रॉपर मैच हुआ है वो, नहीं तो फिर आगे चल के क्या होगा, कूलेंट लीकेज होगा। जो इश्यूज आती है इंजन में कि कूलेंट इंजन ऑयल में मिक्स हो रहा है, तो वहाँ से भी हो सकता है। तो लगाते हो सेंटर केसिंग बहुत ध्यान से लगाना है, उसका पैकिंग बहुत ध्यान से असेंबल करना है। अभी पूरा सब नट्स लगा के केसिंग पैक कर लेंगे। इंजन में 2 ऑयल सील्स आते हैं, ये अपना गियर शाफ्ट का ऑयल सील और ये अपना एक ड्राइव शाफ्ट का ऑयल सील, दोनों ऑयल सील्स नए लग जाएंगे। ये ऑयल सील के पार्ट कोड है, ये आपका गियर शाफ्ट वाला है, ये आपका ड्राइव शाफ्ट वाला है। इंजन ओपन किया है, नया लगाना है तो वापस ऑयल सील्स बाय डिफ़ॉल्ट चेंज होने ही होने, ऑयल सील्स सब पैकिंग्स ये सब चेंज होना ही होना है। अब आते हैं इसके मैग्नेट साइड पे। मैग्नेट साइड में इसका बैलेंसर है और ये गाड़ी का टाइमिंग, जो इंजन टाइमिंग हम लोग बोलते हैं, वो मैग्नेट साइड में लगता है। इसके बैलेंसर पे गियर है और अपना मैग्नेट नीचे वाला गियर है, ये दोनों के बीच में टाइमिंग लगेगा। ये कैसे लगेगा दिखाता हूँ मैं अभी आपको। ये अपना मैग्नेट का गियर, इस पर मैग्नेट आएगा और ये बैलेंसर है आपका। तो डीजल मार पानी मार रहे मस्त। इसको यहाँ पे की है ये की, और सेकंड यहाँ पे 2 मार्किंग्स है इसके, ये दोनों मार्किंग सामने सामने आने चाहिए और ये प्रॉपर की में फिट होना चाहिए। ये जब फिट होगा इसका मतलब आपका इंजन का टाइमिंग लग गया। ये टाइमिंग होता है NS में, RS में, डोमिनर में, ये सब गाड़ियों में सेम टाइमिंग होता है। ये की, ये गियर, ये इसके लाइंस, दोनों ग्रुप्स सामने मैच हो गया, ये लग गया इसका टाइमिंग। ये अपना मैग्नेट लग गया, इसको भी सेम एक की है, ये की में बराबर मैच होना चाहिए। उसके पहले ये स्टार्टर के दोनों गियर्स लगा लिए, इसके पीछे अपना 1 वे लग गया, तो ये असेंबली फिट हो गया। इसके ऊपर इसका नट लगा देंगे। मीनवाइल अपना कॉइल पूरा क्लीन हुआ है, कॉइल चेंबर पूरा क्लीन हुआ है। ये पिकअप कॉइल है यहाँ पे, ये भी लग गया, तो इसको भी फिट करता है। ये हो गया अपना, इसका पैकिंग इंस्टॉल हो गया। इस पर 2 डॉवेल्स है, हमेशा याद रखना डॉवेल्स में प्रॉपर फिटिंग होना चाहिए, मतलब अपना कवर भी प्रॉपर फिट होगा। ये अपना मैग्नेट साइड फिट हो गया। अभी आते हैं क्लच की तरफ। इसका क्लच साइड फिट होगा। यहाँ पे अपना ऑयल पंप लगेगा। यहाँ पे अपना ऑयल पंप, इस पर क्लच असेंबली आएगा पूरा। ये गियर शिफ्टर है, इस पे शिफ्टर बैठेगा। अपना ऑयल पंप आ गया, ये ना, ये शिफ्टर उधर क्या 4 का 5 इसको नीचे ग्रुप रहता है, वो ग्रुप के अंदर ये बैठेगा। ये वाटर पंप का फैन लग गया, इसको 10 नंबर का ऊपर का नट है वो टाइट कर देंगे। लॉक उठाएंगे, लॉक। इसके अंदर के दोनों ऑयल सील्स पहले अंदर से डाल दिए थे। ये शिफ्टर का टेंशनर आ गया, इसको भी स्प्रिंग है पीछे। ये अपना गियर शिफ्टर का रॉड है, इसका स्प्रिंग भी चेंज कर रहे हैं। ये पुराना वाला स्प्रिंग है, छोटा सा स्प्रिंग होता है, कभी कभार माल फंक्शन कर जाता है, तो इतना ओपन किया ही तो बेटर वे, अपन इसको नया ही डाल देंगे। तो नया स्प्रिंग फिट हो रहा है उसमें। वही वाटर पंप का कवर लग गया है। इसका
स्प्रिंग लग गया। इसमें एक वॉशर है, वॉशर पहले जाएगा, फिर ये जाएगा इसके अंदर। और ये स्प्रिंग बैठेगा इसमें। अब इसके टाइमिंग चेन के फिटिंग पे ये क्रैंक पे छोटा पिन लग गया इधर। इसमें अभी 2 गियर आएंगे। एक आएगा अपना मेन गियर जो क्लच हाउसिंग घुमाएगा, और सेकंड उसके ऊपर आएगा जो टाइमिंग चेन जिस पे लगेगा। वो पिन बहुत इंपॉर्टेंट है, पिन हमेशा संभाल के रखना चाहिए। जब भी इंजन डिसमेंटल होता है ये सब छोटे छोटे पिन वॉशर्स ये संभाल के रखने चाहिए, नहीं तो असेंबली के टाइम पे वापस किधर घूम गया कहाँ गया इशू देगा। तो ये गियर लग गया, मीनवाइल वाटर पंप अपना ऑयल पंप का भी ऊपर का गियर लग गया, इसको भी छोटा सा बाउंड है। गियर शिफ्टर इसके 2 लॉक्स में लग गए, ये जब हिलेगा तो गियर चेंज होंगे। ये लग गया दूसरा छोटा गियर, जो उसके ऊपर एक वॉशर है और एक चक नट है। इसका फिटिंग। अभी चेन नया है तो चेन के गाइड्स भी नए आ जाएंगे, तो ये गाइड भी चेंज होगा। सेकेंड वाला जो ब्लॉक से बैठेगा वो भी चेंज होगा। ये इसके नए गाइड्स है। इसका पार्ट कोड है, ये टाइमिंग चेन है नया, ये इसका पार्ट कोड है, ये भी चेंज होना। तो चेन गाइड ये इंस्टॉल करेंगे अभी। ये आ गया नया गाइड, इसको 5 नंबर का एलन बोल्ट बैठता है। सेकेंड गाइड ऊपर ब्लॉक से आएगा। टाइमिंग चेन, बाकी उसका फिटिंग फाइनल जब हेड लगेगा तब ऊपर हो जाएगा। अब बात है क्लच की तरफ। इस पे आएगा अपना क्लच, इसका बुश नीचे का, फिर अपना क्लच हाउसिंग। इसको थोड़े से कट से हल्के हल्के पर ये चल जाएगा, मतलब कुछ ज़्यादा मेजर डैमेज नहीं। प्ले नहीं है वो मेन है, इसमें अगर प्ले रहेगा तो फिर ये सब रिवेट्स खोल के इसके अंदर के रबर बुशिंग्स चेंज होने। सबसे फिलहाल कोई प्रॉपर लग रहा है तो इसे यूज़ होगा। नीचे का वॉशर क्लच प्लेट्स, तो आपको पहले दिखाए थे क्लच प्लेट्स प्रेशर प्लेट अच्छे हैं गाड़ी के, तो वही यूज़ होंगे। सबसे ऊपर वाला प्लेट ये ग्रूव में आएगा, बाकी सब कट आ जाएंगे, इसमें कोई ग्रूव नहीं। टोटल 6 क्लच प्लेट्स है। आपका क्लच, ऊपर का वॉशर, चकनट। ये चकनट रिवर्स थ्रेड होता है, ये वाला चकनट नॉर्मल थ्रेड होता है। जो भी चकनट पे यहाँ पे ग्रूव बना रहता है ये साइड में, ये नीचे ग्रूव रहेगा। ये ग्रूव जिसमें है उसको रिवर्स थ्रेडिंग रहता है, ये रिवर्स टाइट होता है। अब ये 2 नट्स टाइट कर लेंगे न्यूमेटिक गन से। और क्लच का साइड तो पूरा हो गया, बच गया अपना पे ब्लॉक पिस्टन और हेड। तो पहले ये ख़त्म करते हैं। यहाँ पे अपना नया ऑयल फिल्टर आ जाएगा, ये तो रेगुलर है, अब सर्विस में चेंज होता है। अब इंजन काम हो रहा है, सब ऑयल वगैरह निकल जाए तो ऑयल फिल्टर नया आना ही आना है।
हाँ, नया ऑयल फिल्टर आ गया। क्लच के स्प्रिंग्स, उसकी कैप, उसके बेरिंग, ये भी इंस्टॉल में। कैप के चारों नट्स हमेशा साइमल्टेनियसली टाइट होनी चाहिए, एक आगे एक पीछे नहीं होना चाहिए। मोस्टली क्रिस क्रॉस पैटर्न में होंगे तो परफेक्ट फिटिंग होगा। एक आगे एक पीछे हुआ तो ये कैप टूटने का डर रहता है। और टेंशन पूरा चारों स्प्रिंग्स का सेम आना चाहिए, एक क्रिस क्रॉस पैटर्न में टाइट होंगे। ये हो गया क्लच का फाइनल फिटिंग। अब इसके आगे होगा अपना ब्लॉक पिस्टन, हेड, ये सब काम अभी आगे शुरू करते हैं। हेड तो अपना अभी वर्कशॉप में है, उसमें वॉल लैपिंग चल रहा है, तो थोड़ी देर में मिल जाएगा। तब तक ब्लॉक पिस्टन फिट कर लेंगे और फिर हम उसकी फाइनल फिटिंग के लिए चलेंगे। ये है अपना नया ब्लॉक और पिस्टन। चलती है ब्लॉक पिस्टन इंस्टॉलेशन पे। ये इसको एरो किया रहता है, एरो फ्रंट साइड में, मतलब टुवर्ड्स एग्जॉस्ट। पिस्टन पिन के लॉक पे ये लगाते हो, सबसे पहले ध्यान देना कि यहाँ पे कुछ कपड़ा वगैरह रख लो, तो फिर ये लगाते हो कभी गिर गया नीचे तो वापस केसिंग में जाएगा, पूरा इंजन खोलना पड़ेगा। इसको यहाँ पे कपड़ा रख के पैक किया, तो इसका लॉक लगा रहे हैं यहाँ पे। पिस्टन रिंग्स का हमेशा ध्यान रखना है। अभी इस पर तो लिखा रहता है, ये लिखा है टॉप 1, टॉप 1 और उसके नीचे वाला टॉप 2 और उसके नीचे वाला ऑयल रिंग। टॉप 1 हमेशा उसका ग्रूव इनलेट साइड, टॉप 2 का ग्रूव एग्जॉस्ट साइड, मतलब ये दोनों बेसिकली अपोजिट साइड में होने चाहिए। और नीचे का ऑयल रिंग, रिंग्स प्रॉपर रहेंगे तो परफॉर्मेंस अच्छा आएगा गाड़ी में। तो ब्लॉक पैकिंग पे ये पैकिंग लगाएंगे, यहाँ पे पूरा क्लीन कर लिया हमने, ये आ गया पैकिंग। उसको भी हल्का सा ग्रीस लगा के पैकिंग चढ़ा देंगे। यहाँ से कूलेंट फ्लो होता है, तो यहाँ से भी कभी कभी कूलेंट सीपेज का इशू आता है, तो पैकिंग प्रॉपर लगना चाहिए। जब ब्लॉक लगाओगे ऊपर से तो पैकिंग प्रॉपर जगह पे है कि नहीं चेक कर लेना। यहाँ से कूलेंट सीपेज हो गया तो फिर मतलब वही होता है, कूलेंट इंजन ऑयल में मिक्स हो गया, तो यहाँ से भी हो सकता है। ये लग गया पैकिंग। आते हैं ब्लॉक पर। ब्लॉक को थोड़ा पहले ऑयल लगा लेंगे अंदर से, मतलब पिस्टन आसानी से स्मूथली स्लाइड हो जाएगा अंदर। ऑयल लगा के फिर पिस्टन पकड़ के रिंग्स प्रेस होती है, फिट हो जाएगा। जैसे टॉप 1, टॉप 2 ऑयल रिंग। ये थोड़ा टाइट जाएगा असेंबल होने के। हल्का टैपिंग करके लगा लेंगे। ये लग गया अपना ब्लॉक। ये हो गया अपना ब्लॉक। ये इसकी गैलरीज है जहाँ पे कूलेंट रहता है। लिक्विड कूल्ड इंजन है तो इसमें ये यहाँ पे कूलेंट रहेगा। इस पे डॉवेल्स है, डॉवेल्स हर जगह पे है। यहाँ पे है, इसके नीचे भी 2 डॉवेल्स है, इधर और इधर। डॉवेल्स केसिंग में भी होते हैं, कवर्स में भी होते हैं। डॉवेल पिन हमेशा लगाने चाहिए। कोई लोग डॉवेल पिन नहीं लगाते, ऐसे ही असेंबल करते हैं तो मिसमैच असेंबली होगा। डॉवेल्स के साथ ही हमेशा असेंबल होना चाहिए। ये अपना सेकंड स्लाइडर टाइमिंग चेन का, ये एक आ गया, ये एक आ गया। तो अभी आते हैं हेड और टैपेट सेटिंग पे। तो स्टार्टर मोटर फिट कर लेते हैं।
स्टार्टर मोटर। इसके आर्थिंग और वायरिंग्स तो बाद में गाड़ी पे लगने के बाद हो जाएगा। बॉडी तो अभी फिट हो गया। अपना ब्रीदर है, ये भी गाड़ी पे लगने के बाद इसका पाइप लगेगा। बचा अभी हेड। हेड आ गया है, वॉल लैपिंग होके इसके वॉल से इसका वॉल सीट ग्राइंडिंग या लैपिंग जो जो है इसको होके आ गया। अभी इसको पूरा क्लीन करते हैं। इसके 2 गाइड्स भी गए, तो वॉल गाइड भी नए लगाए दोनों। ये वाले इनलेट के ये वाले गाइड्स भी नए हैं। तो गाइड्स हो गया, इसका लैपिंग हो गया। अब इसको पूरा क्लीन करते हैं और असेंबली शुरू करते हैं। ये हेड पूरा क्लीन हो चुका है एकदम प्रॉपर। अब इसका इंस्टॉलेशन शुरू करता है। मीनवाइल यहाँ पे डोमिनर का अपना 4 कॉइल स्टील और चेन स्प्रॉकेट इंस्टॉलेशन का काम चल रहा है। इसके भी कई सारे वीडियोस हमारे चैनल पे है, आप देख सकते हो। चलते हैं वापस आरएस पे, इसके असेंबली पे। इसके वॉल्स फिट हो चुके हैं। वॉल लैपिंग जब होता है तो इसमें ध्यान रखना पड़ता है। अभी इसमें 4 वॉल्स होते हैं और चारों वॉल्स का अलग अलग लैपिंग होगा। 2 इनलेट है, 2 आउटलेट है। पर वॉल लैपिंग मतलब उसका वॉल सीट ग्राइंडिंग वॉल के हिसाब से होता है। तो जो वॉल का जहाँ पे लैपिंग हुआ है वो वॉल वहीं पे बैठना चाहिए। जैसे हमने अभी इसमें मार्किंग करके रखा है 2-2 लाइन्स का, तो वो वॉल पे भी मार्किंग था, तो हमने वो वॉल वो जगह पे लगाया है। ये एक बहुत बड़ी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी। वापस से वहाँ पे कंप्रेशन लीक हो जाएगा। तो वॉल्स फिट हो चुका है। बाकी इंजन असेंबली पे चल रहा है। तो अभी हेड पूरा असेंबल हो चुका है। इसमें रॉकर्स भी लग गए, कैमशाफ्ट भी लग गया, ये पूरा टाइट हो गया। इसका शिम्स का ध्यान देना होता है। यहाँ पे शिम्स है, ये बेसिकली आपके रॉकर पे ये प्रॉपर फिट होना चाहिए वॉल पे, उसके लिए शिम्स है एडजस्टमेंट्स के लिए। तो अभी हमने प्रॉपर एडजस्ट करके शिम्स लगा लिए और हेड फाइनल फिटिंग हो गया। अभी आते हैं इंजन पर। ये हो गया हेड, ब्लॉक के ऊपर चढ़ चुका है। ये अपना स्पार्क प्लग का कवर है, इसको भी अंदर ओरिंग रहता है, संभाल के लगाने का। इसको चेन आ गया। अभी इसका फिट कर लेंगे कवर। फिर यहाँ से लूज़ कर दिया है। जब प्रॉपर ऊपर का प्रॉपर फिट होगा उसके बाद चेन सेटिंग और टाइमिंग इसका एडजस्ट कर लेंगे। ये आगे इसके चारों स्टड्स, साइड के 2। इसको पहले प्रॉपर फिट कर लेंगे टाइट, फिर उसके बाद ही टाइमिंग लगाएंगे गाड़ी का। मेन स्टड्स इंस्टॉल हो चुके हैं, पूरा टाइट कर दिया है। इसको भी सेम क्रिस क्रॉस पैटर्न में टाइट करना चाहिए। साइड के नट्स भी टाइट हो गए इसके बोल्ट। अभी आते हैं टाइमिंग चेन के स्प्रॉकेट इंस्टॉलेशन पे। उसके पहले जस्ट फॉर अ प्रिकॉशनरी मेजर हम लोग चेक कर लेंगे कि इंजन टॉप पे है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो एक लाइन बना हुआ है और सेम जिस पे था नहीं रहा है, यहाँ पे अंदर एक लाइन बना हुआ होता है। ये लाइन है ये वाला, और सेम ऐसा अंदर है बॉडी पे। तो जस्ट एक बार कंफर्म कर लेना पिस्टन टॉप पे है। तो दोनों लाइंस सामने सामने है, तो पिस्टन टॉप पे है। अभी आते हैं स्प्रॉकेट फिटिंग पे। पिस्टन टॉप पे रहने पे ही ये सब इंस्टॉलेशन होता है, तभी जाके प्रॉपर टाइमिंग लगेगा इंजन का। इसको कैम में ग्रूव बना हुआ है। इसका एडजस्टमेंट होगा आगे पीछे, प्रॉपर ग्रूव में सेट हो जाना चाहिए।
ये अपना स्प्रॉकेट लग चुका है। ये इसके 2 लाइन्स है बराबर पैरेलल आ गए। यहाँ पे टी लिखा है, मतलब ये टाइमिंग प्रॉपर लग चुका है अभी। और ये कैमशाफ्ट के ग्रूव में इसका ग्रूव फिट हो गया। जिसका नट लगाएंगे इसको टाइट कर देंगे। फिर आता है वॉल सेटिंग पे, टाइटनर रिलीज कर दिया और टाइमिंग चेन पूरा फिट हो गया इसमें। जैसे अपना टैपेट सेटिंग, कवर इंस्टॉलेशन, ये अपना हेड कवर क्लीन हो चुका है। इसका हेड कवर का ओरिंग लगा लेंगे। ये उसका पार्ट नंबर है, हेड कवर लगेगा। बस ये अपना क्लच साइड का कवर, तो ये अभी लगेगा। ये पहले नहीं लगाया था क्योंकि कैसा होता है कभी कभार टाइमिंग चेन लगाने से पहले अगर ये नहीं लगाया है कैप तो अंदर गिर जाता है, तो फिर अपना कवर लगाया तो फिर बाद में निकालने में तकलीफ। इसलिए पहले सब ये फिट कर लिया। अभी फिर क्लच कवर फिट होगा, इंजन ऑयल फिट होगा, इंजन ऑयल डाला जाएगा। इसको एक बेसिक स्टार्टर मारेंगे जगह पे, मतलब ऑयल फ्लो चेक करेंगे ऊपर तक ऑयल आ रहा है कि नहीं। उसके बाद फाइनल फिटिंग करेंगे। क्लच कवर पैकिंग है, ये अभी लेटेस्ट पैकिंग्स आए हैं BS6 के इंजन के हिसाब से। ये पैकिंग में यहाँ पे रबर कुशनिंग दिया हुआ है। ये सेम अपना सेंटर पैकिंग में भी था, ये सेम अपना मैग्नेट पैकिंग में भी था। ये अभी नया एडवांस्ड आया, मतलब जहाँ से लीकेजेस के इश्यूज़ होते थे या फिर चांसेस होते थे वहाँ पे उन्होंने अभी अच्छा सीलिंग दिया है। ये नया पैकिंग्स, ये भी क्लच कवर पैकिंग इंस्टॉल होगा, तो वहाँ से लीकेज की कोई चांस नहीं रहेगा अभी। ये आएगा अपने सब क्लच कवर के नट्स। सिर्फ इसके भी नट सब क्रिस क्रॉस टाइट होंगे, मतलब ये होगा तो उसके सामने वाला होगा, सेकंड बाजू वाला होकर उसके सामने वाला होगा, बाजू वाला होकर उसके सामने वाला होगा। ये पैटर्न हमेशा फॉलो होना चाहिए। प्रॉपर फिटिंग होगा, कवर में क्रैक्स नहीं आएंगे, फिटिंग एकदम परफेक्ट हो जाएगा, लीकेज नहीं होगा। ये हो गया अपना क्लच कवर। ये अपना ऑयल फिल हो गया। तो अभी इसका कैपेसिटी है 1200, फिर हम लोग डाल रहे 1300 ml। फिर इंजन काम किया तो पूरा 100 ml एक्स्ट्रा। फिर वापस एक बार ऑयल लेवल चेक करेंगे और कम लगा तो उसमें थोड़ा और टॉप अप मार लेंगे। मोटूल 7100 फुली सिंथेटिक ऑयल जा रहा है 10W50। प्राइमरी क्रैंकिंग करके देख रहे हैं ऑयल आ रहा है कि नहीं। ऑयल आ गया है थोड़ा और मतलब इंस्टॉलेशन प्रॉपर हुआ है, सब गैलरीज फ्री है। ये इसमें ऑयल दिख रहा है अपने को, वॉल पे ऑयल आ गया। तो अब चलते फाइनल फिटिंग पे। इंजन गाड़ी पे लगा लेंगे, रेडिएटर लगेगा, कूलेंट लगेगा, नया थर्मोस्टेट लगेगा। ये सब फिटिंग्स करके गाड़ी पे अभी आगे काम करते हैं। ये लग रहा है इसका हेड कवर और तो कैप के साइड में थोड़ा सा फेविकॉल लगा लेंगे, कभी और वहाँ से लीक कर जाता है। और ये अपना हेड कवर लग चुका है। इसके चारों नट्स ऊपर के लगा लेंगे। बस इसके थ्रोटल बॉडी क्लीनिंग पे, थ्रोटल बॉडी है इसका गंदा हो रखा है। थ्रोटल बॉडी पूरा क्लीन कर लेते हैं, मतलब परफॉर्मेंस पूरा एट पीक मिलेगा। टोटल बॉडी क्लीन करते वक्त हमेशा ध्यान रखना है इसमें 2 ही चीज़ें निकालनी है, एक आपका स्टेपर मोटर और सेकंड आपका इंजेक्टर। ये 2 सेंसर को कभी हाथ नहीं लगाना है। TP सेंसर है, O2 सेंसर है। ये सेंसर को कभी हाथ नहीं लगाना है। बस ये 2 निकाल के क्लीन करके पूरा बॉडी क्लीन करके इसके जो भी वेंट्स है सब क्लीन करके वापस लगा लेंगे। टोटल बॉडी क्लीनिंग पे डिटेल वीडियो भी हमारा बहुत जल्दी आएगा डोमिनार के टोटल बॉडी पर, मोस्टली नेक्स्ट या उसके नेक्स्ट वीक में अपलोड होगा, वो भी आप देख सकते हो आगे से। ये अपना टोटल बॉडी पूरा क्लीन हो गया, देख सकते हो। इसका अंदर का टोटल प्लेट वगैरह सब बिल्कुल साफ है। इसके सेंसर्स भी निकाल के, दोनों निकल के साफ़ कर लिया इसको पूरा। गैलरीज वेंट्स पूरा क्लीन है। चलो इसको इंस्टॉल करते हैं। प्लग भी इसके तीनों नए इंस्टॉल कर लेंगे। इस पार्ट तक है, ये उनके पार्ट कोड है। ये सेंटर का है,
ये दोनों साइड के हैं, प्लग्स पूरा नया आ जाएंगे। इसको साइलेंसर का फ्रंट बेंड पाइप लगा लिया है जगह पे। ये सब चीज़ें गाड़ी पे इंस्टॉल करने से पहले लगाएंगे तो थोड़ा आसानी होगा, तो फिर गाड़ी पे बहुत दिक्कत होता है। गाड़ी यहाँ पे खड़ा है, पूरा नेकेड वर्जन। अब चलते इसके रेडिएटर की तरफ। ये इसका पुराना थर्मोस्टेट वॉल्व था, इशू तो कुछ लग नहीं रहा था, मतलब चल तो प्रॉपर रहा था, पर जैसे इतना किया है तो इसको ये भी नया लगा लेंगे। इसका थर्मोस्टेट वॉल्व है, इसका पार्ट कोड है, सस्ता पार्ट है, 265 में आ जाता है, ये भी नया लग जाएगा। ये आ गया इसका थर्मोस्टेट वॉल्व, इसको बनाएगा अपना रेडिएटर। 8 कटी लेके रखते हैं, लग्स यहाँ पे। ये रेडिएटर लग चुका है, यहाँ पे वाटर पंप का इनलेट यहाँ पे लग गया, थर्मोस्टेट यहाँ पे लग गया। कूलेंट तो इसमें बाद में भरा जाएगा। सो इसको हम लोग बोल सकते हैं कि एज गुड एज कंप्लीट इंजन असेंबल हो चुका है। अब बस इसको बॉडी पे चढ़ाना है और क्रैंक करना है। चलो, ये फाइनली आ गया अपना इंजन बॉडी पे। अब इसके सब माउंटिंग्स करता है। रेडिएटर पहले फिट कर लेंगे यहाँ पे, सब केबल्स सब इलेक्ट्रिकल जॉइन कर लेंगे, अर्थिंग वगैरह सब वायर्स देने हैं। ये इधर एक वायर है अर्थिंग का। ऊपर से अपने को टोटल बॉडी यहाँ पे आ गया, सब वायर करेंगे पंप का वगैरह, और शुरू करते हैं फाइनल क्रैंक की तरफ। इसका बेसिक रॉ फिटिंग हो चुका है, इंजन टैंक वैंक सब इलेक्ट्रिकल लग चुका है, और एक प्राइमरी स्टार्ट साइलेंसर अभी तक लगना है उसका। तो भी फाइनल फुल फिटिंग करते हैं और साउंड सुनते हैं उसका। तो गाइस इसका पूरा फाइनल फिटिंग हो चुका है। अब इसको स्टार्ट मार के आपको आवाज़ सुनाता हूँ क्लियर कैसा है। पूरा आवाज़ आ रहा है। अब इसको 1 घंटा भर शुरू रखेंगे। अभी इंजन असेंबल किया तो 1 घंटा भर उसको स्टार्ट करके रखेंगे आइडलिंग पे। सो ये हो गया अपना RS 200 पूरा फाइनल। इसका पूरा क्रैंककेस हमने चेंज किया, पूरा डिटेल में वीडियो बनाया, थोड़ा लंबा वीडियो बन गया, पर हर पॉइंट्स हमने डिटेल में कवर किए। और ऐसे बहुत सारे वीडियोस हमारे चैनल पे आते रहते हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। कुछ आपको इस पर क्वेरीज रहेंगे, डाउट्स रहेंगे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे पूछ सकते हो। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। होप आपको वीडियो पसंद आए, ज़रूर अपने कमेंट शेयर करना। थैंक यू वेरी मच।